हेलो दोस्तों, आज मैं लाया हूँ तुलसी हेल्प सिरप। तुलसी हेल्प सिरप ये जो 100 ml में है, ये आयुर्वेदिक है। इसीलिए मैं इसे ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, क्योंकि कभी भी खांसी वगैरह आए तो कोशिश करनी चाहिए हम आयुर्वेदिक रेमेडी का यूज़ करें, जो हमारे पुराने लोग यूज़ करते थे और इससे काफ़ी फ़ायदा मिलता था। और इसमें तुलसी और तमाम तरीके के इंग्रेडिएंट जैसे आप देख सकते हैं मिले हुए हैं। तुलसी हो गया, मुलैठी हो गया, कासा अमृत और तमाम तरीके के जो है सौंफ वगैरह भी इसमें मिला हुआ है। और जो हमारे खांसी हो गया, सोर थ्रोट हो गया, इन सब में ऑल टाइप ऑफ कफ एंड थ्रोट इन्फेक्शन में ये यूज़ कर सकते हैं। और स्पेशली इसकी बात ये है, ख़ासियत ये है कि ये फॉर चिल्ड्रन एंड एडल्ट दोनों के लिए है। और इसका जो डोज़ है वो अकॉर्डिंग टू डॉक्टर लेना है। हालांकि इसमें लिखा भी हुआ है 1 to 10 ईयर 1 टेबल स्पून 4 टाइम एंड 10 to 16 ईयर 1 to 2 टेबल स्पून 4 टाइम्स एंड 16 ईयर अबव 2 टेबल स्पून 4 टाइम्स अ डे। और इसे जब भी यूज़ करें तो शेक वेल बिफोर यूज़ करें। और ये कोई बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है, इसे आप अपने नियर फार्मेसी या क्लिनिक से ले सकते हैं। जो है इसकी अंडर 100 MRP भी है, जो ये बहुत ही अच्छा है। थैंक यू फॉर ट्राई आफ्टर कंसल्टेशन डॉक्टर। थैंक यू।